जी अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। पाक मेडिसिन टिप्स की जानिब से मैं मोहम्मद अरसलान नईम आज एक न्यू वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं लाया हूँ जी कफ़ सिरप एसिफाइल। एसिफाइल कफ़ सिरप। वीडियो की डिटेल में जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। और कोई भी मेडिसिन जो मैं अपनी वीडियो में लेके आता हूँ, ये जस्ट इंफॉर्मेशन पर्पज़ के लिए ही होती है। लिहाजा कोई भी मेडिसिन यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा लाजमी करें। तो व्यूवर्स, ये एसिफल कफ़ सिरप है, ये बड़े और बच्चे दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हर तरह की खुश्क खांसी, बलगमी खांसी, चेस्ट इन्फेक्शन, सीना जकड़ा होना, सांस में तंगी महसूस होना, कफ़ और कोल्ड ट्रीटमेंट में भी यूज़ किया जा सकता है। इस सिरप को अगर बच्चों की डोज़ की बात करें तो छोटे बच्चों को एक एक चाय का चम्मच 3 वक्त दिया जा सकता है और बड़े 2-2 खाने के चम्मच भी ले सकते हैं। साथ अगर नीम गर्म पानी भी पी लिया जाए तो वेल एंड गुड हो जाएगा। तो व्यूवर्स, एसिफल कफ सिरप 120 ml की ये बोतल है जी। इसकी मैं आपको पूरी पैकिंग दिखा दूँ तो इसकी प्राइस है 95 रुपीज़। बहुत अच्छा सिरप है ये खांसी का, ये भी हर घर की ज़रूरत है रखें। लिक्विड फॉर्म में ये होता है और बना होता है ये सिरप। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।